अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शिराज और आप देख रहे हैं अमजद ऑटो ज़फ़रवाल। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। अल्लाह आपके कारोबार में आसानियां पैदा करे और आपको आसानियां तकसीम करने की तौफीक अता फरमाए। ये आज हमारे पास आई है वैगन आर 2015 मॉडल। इसका मसला ये आ रहा है कि एसी लगा के जब चलाते हैं ये मिसिंग करना शुरू कर देती है और एसी ट्रिपिंग करने लग जाता है और उसके अलावा चलने में भी दुश्वारी होती है, गाड़ी कभी रेस भी छोड़ जाती है। तो इसको हमने स्कैनर लगाया है। स्कैनर की मदद से चेक करके आपको बताते हैं कौन सा कोड आ रहा है और इसका कैसे हल किया जाएगा। ये मुकम्मल इंशाल्लाह आपके साथ तफसील के साथ वीडियो के साथ शेयर करते हैं। मज़ीद नई वीडियो के लिए जो है ना हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। ये अब इसको जो है ना हमारा एसी ऑन किया हुआ है इसका, तो ये देखें गाड़ी क्या कर रही है। स्लो में गाड़ी जो है ना ये ऐसे कर रही है, अभी रेस नहीं दे रहे। एसी लगाया तो ये इंजन बंद होना शुरू हो चुका है, एसी भी ऑफ है अभी, तो ये मसला कर रही है। स्कैनर लगाते हैं, स्कैनर के ऊपर इसका कोड चेक करते हैं कौन सा आ रहा है वो। क्योंकि हमारे मोबाइल वाली डिवाइस है तो हम इसके साथ ही चेक करेंगे। उसकी मुकम्मल वीडियो नहीं आपके साथ शेयर कर सकता, उसका जो कोड आएगा उसका स्क्रीनशॉट लगाएंगे साथ, तो मुकम्मल इंशाल्लाह तफसील के साथ आपके साथ शेयर करते हैं। कोड चेक किए हैं हमने, इसका जो है ना फ्रीज़ फ्रेम में आ रहे हैं, तो ये रेज़ करके चेक करते हैं दोबारा चले आते हैं कि नहीं आते। फ्रीज़ फ्रेम में आ रहे हैं जो फ्रीज फ्रेम में जो है ना लूज़ कम्युनिकेशन विद जनरेटर, जो गाड़ी का जनरेटर चेंज हो गया हुआ है, तो इसलिए ये इसका आ रहा है। ये कोड रेज भी किए हैं फिर भी यही मसला आ रहा है, तो फ्रीज फ्रेम में थे वो तो क्लियर कर दिए हैं, तो दोबारा कोड नहीं आए। एक कोड था क्रैंक सेंसर का, एक कोड जनरेटर का था, एक कोड स्टार्टर रिले का आ रहा था। अब मज़ीद इसका जो है ना हम कोयलें चेक करते हैं खोल के, उसका मसला आ रहा है या क्या मसला आ रहा है ये चेक करके आपके साथ शेयर करते हैं मुकम्मल इंशाल्लाह। इसमें बाज़ दफ़ा जो है मसला आता है उनको ऑयल वगैरह लग जाए कोयलों को, मिस फायर में भी मसला आए तो ये ऐसे ही करती है, जैसे रेस लेना भी छोड़ रही है और वाइब्रेट भी कर रही है। इसके हम प्लग खोल के चेक करेंगे, क्लीन करेंगे और ये इनको जो है ना ऑयल लगा हुआ है ये साफ़ करके लगाएंगे। उसके बाद चेक करते हैं कौन फिर क्या मसला आ रहा है। बाज़ दफ़ा इसमें इसका असल में जो है ना इन्होंने गैसकेट चेंज करवाया, हेड ओपन करवाया हुआ था, तो इसलिए मसला आ रहा है। चलिए थोड़ी देर तो उसके बाद ये मसला आया। बाज़ दफ़ा ये मैनिफोल्ड जब खोलते जोड़ते हैं इंजेक्टरों के आगे जो है ना वो सिलिकॉन लगा देते हैं, उनकी वजह से भी ये मिस फायर का मसला आता है, तो ये फॉल्ट आता है। पहले तो हम इसके प्लग क्लीन करके चेक करेंगे, फिर हो जाता है ओके तो ठीक है, नहीं तो फिर इंजेक्टर ओपन करने पड़ेंगे इसके। प्लग खोलो, ऑयल लगा हुआ है, इसकी वजह भी हो सकती है मिस फायर करवाने की। निकालो प्लग सारे, इसको भी ऑयल लगा हुआ है। इसको भी लगा हुआ है। एक बार हम साफ़ करके लगा के चेक करते हैं और दोबारा गाड़ी स्टार्ट करते हैं। प्लग साफ़ करके लगाए हैं तब भी ये वही मसला कर रही है।
अभी इसकी स्पार्क ऑयल एक दफ़ा जो है उन्हें चेंज करके चेक करते हैं। स्पार्क ऑयल भी इसकी कमज़ोर है। प्लग साफ़ करने से थोड़ी सी बेहतर हुई थी, उसके बाद हमने स्पार्क ऑयलें भी इसकी चेंज की हैं, तो फ़र्क जो है ना थोड़ा सा पड़ा है, पर उतना नहीं है। फॉल्ट है इसमें अभी भी बरकरार है फॉल्ट। गाड़ी स्टार्ट होगी, एसी लगा के स्टार्ट की है तो वाइब्रेशन कर रही है गाड़ी। अब तो स्टार्टिंग में भी तंग कर रही है ये। बाहर से चेक करते हैं एक दफ़ा इसको। स्टार्ट तो हो गई है ये, फिर भी वही मसला कर रही है। इसके इंजेक्टर खोल के चेक करते हैं एक दफ़ा। मे भी हो सकता है उसके आगे वही सिलिकॉन आ गई हो, खोल के चेक करते हैं इंशाल्लाह। इनके इंजेक्टर खोलो, गाड़ी बंद करो। अल्हम्दुलिल्लाह जी गाड़ी सेट हो गई है, बिल्कुल स्टेबल आरपीएम इसका, वाइब्रेशन भी ख़त्म हो गई है, इसी की कूलिंग बेहतर। इसके प्लग चेंज किए हैं और जो है ना कोयलें शॉर्ट कर रही थी उसको ही जो सेट किया है, बकाया अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन हो गई है। इंजेक्टरों की भी सफाई कर दी है, बहरहाल मसला उनका था नहीं था, प्लगों का था। अब ये देखें बिल्कुल ईजी खड़ी है, पहले ईजी नहीं थी खड़ी होती, वाइब्रेशन आना शुरू हो जाती थी। अब अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन हो गई है गाड़ी, मामला जो फॉल्ट था दूर हो गया। गाड़ी बंद हुई थी, जो इसका फ्यूल ख़त्म हो गया था इसलिए बंद होगी। मीटर में कुछ बता रही, वैसे फ्यूल ख़त्म हो गया था इसका। यहाँ पे 2 सेल बता रही है, तो टैंकी इसकी खाली थी इसलिए गाड़ी बंद हो गई थी। मज़ीद इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। अमजद ऑटो ज़फ़रवाल। अल्लाह हाफ़िज़।